दिल्ली के शालीमार बाग एरिया में रेखा सरकार का बुलडोजर अवैध अतिक्रमण के खिलाफ जोरदार तरीके से गरज रहा है। आपको बता दें कि सुबह से ही 150 मकानों को जमींदोज करने की जो कार्रवाई है वो की जा रही है और जिसके तहत भारी संख्या में यहां पर पैरामिलिट्री फोर्सेस को तैनात किया गया है। तस्वीरें आप देख सकते हैं कि कैसे एक एक करके यहां पर ये जो तमाम मकान है उन्हें बुलडोजर के जरिए ढहाया जा रहा है। सीधे तौर पर आपको याद दिला दें कि शालीमार बाग एरिया जो है वो दिल्ली की मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता का विधानसभा क्षेत्र भी है। शालीमार बाग एरिया से ही मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता जो है वो विधायक भी है और अब उन्हीं के एरिया में ये बुलडोजर एक्शन देखने को मिल रहा है। पहले ये बुलडोजर एक्शन की तस्वीरें देखिए।